जी तो भाइयों देख सकते हैं कि ये एक और हमारा पैकेज ऐसी यूनिट है जिसमें से मैंने ये कंप्रेसर निकाला है। और इसका ये फिल्टर इतना गंदा था और सारा इसकी जो ब्लॉकेज है और ये जो है ना अभी मैं इसकी सफाई कर रहा हूँ। ये देख रहे हैं कि ये इसके अंदर कितनी जो है ना ऑयल है। ये एक हमारा एक फिल्टर ये फुल खाली हो गया है और एक ये अभी नया दोबारा लगाया है। ये फुल इसका जो है ना जो है अंदर से ब्रेकर ब्लॉक है। सारा ऑयल निकल रहा है, ये देख सकते हैं आप, ये सारा ऑयल है। ये कंप्रेसर जो है ना जल गया, इसी वजह से जो है ना ये सारा ऑयल है इसके अंदर। ये नया हम कंप्रेसर लेकर आए हैं। इसको लगाने से पहले इसकी सफाई कर रहे हैं क्योंकि ये जो है कंप्रेसर हम जो लाए हैं वो ये कंप्रेसर पड़ा है नया कोपलैंड का।